तो चिकन स्ट्यू बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 600 ग्राम्स चिकन पीसेस लिया है। ये मिल्क है, ये है कोरिएंडर पाउडर, बीटरूट को मैंने यहाँ पर फ्राई करके रखा है। यहाँ पर आलू को मैंने बहुत ही हल्की सी फ्राई करके रखी हुई है। ये है ऑनियन पेस्ट, यहाँ पर है होल गरम मसाला यानी कि दालचीनी और इलायची, सॉल्ट टू टेस्ट। एंड ये जो जूस है उसे मैंने जिंजर गार्लिक और ग्रीन चिली को पीस के उसका जूस निकाल लिया है, क्योंकि ये जो स्ट्यू बनेगी ये इसका जो जूस है वो बहुत ही ज़्यादा पतली होगी, तो हमें ज़्यादा हार्ड मसाले नहीं चाहिए। तो चलिए सबसे पहले तेल को गर्म कर लेते हैं। तो तेल यहाँ पर गर्म हो गई है। अब मैं इसमें होल गरम मसाला डाल दूँगी और साथ ही मैं डाल दूँगी ये ऑनियन पेस्ट और इसे अच्छी तरह से चलाते हुए फ्राई कर लूँगी। इसे हमें ब्राउन नहीं करनी है, सिर्फ इसका रॉ स्मेल चली जाए तब तक इसको हमें फ्राई कर लेनी है। तो यहाँ पे ऑनियन बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है। अभी हम इसमें मिला देंगे ये जिंजर गार्लिक और चिली का जो जूस, और साथ में डाल देंगे कोरिएंडर पाउडर। यहाँ पे हमें क्यूमिन पाउडर नहीं चाहिए, तो हम क्यूमिन पाउडर नहीं देंगे, कोरिएंडर पाउडर से ही काम चलाएंगे। तो इसे हमें कुछ देर और सौटे कर लेनी है। तो अभी मैं इसमें मिला दूंगी ये फ्राई किए हुए बीटरूट और फ्राई किए हुए आलू। इसे थोड़ी सी चला लूँगी। ये बहुत ही सिंपल रेसिपी है, ज़्यादा कुछ इंग्रेडिएंट्स की इसे ज़रूरत नहीं पड़ती है। गैस को थोड़ी सी हाई कर देंगे और साथ ही में इसमें डाल दूँगी मैं ये चिकन पीसेस। अब इसे बहुत ही अच्छी तरह से मैं मिला लूँगी और साथ ही साथ इसमें डाल दूँगी नमक। अभी हमें इसको ढककर पकानी है जब तक इस चिकन में से पानी छोड़ ना दे, और फिर उसके बाद हम इसमें दूध मिलाएंगे। तो ये देखिए चिकन में से पानी छूट चुका है। अभी मैं इसमें दूध मिला दूँगी और इसे वापस से ढककर तब तक पका लूँगी जब तक कि चिकन पूरी तरह से टेंडराइज ना हो जाए। आप चाहे तो इसमें थोड़ी सी और गर्म पानी ऐड कर सकते हैं। अभी हमें इसे ढककर पका लेनी है। तो ये देखिए चिकन स्ट्यू यहाँ पर तैयार हो चुकी है। आप भी इसे घर में ज़रूर ट्राई कीजिए। इसकी कलर जितनी अच्छी आई है, फ्लेवर भी बहुत ही बढ़िया है इसकी। तो मेरी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और भी अच्छी अच्छी रेसिपी पाने के लिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।